मधेपुरा जिले में लगातार बढ़ रहे शराब तस्करी के मामलों के बीच आज उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर मधेपुरा कॉलेज के पास कौशल्या नगर स्थित लौज से 186 लीटर विदेशी शराब को बरामद किया है। वहीं इस मामले में जिले के बालम गढ़िया के रहने वाले राहुल कुमार की भी गिरफ्तारी की गई है। विदेशी शराब जो है एक व्यक्ति लेकर जा रहा था। राहुल कुमार नाम का व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। यह इंटर कॉलेज लॉज के पास से जो है बरामद की गई है। लगभग कुल जो है 529 पीस जो है विदेशी शराब तथा 46 पीस बियर का जो है बरामद किया गया है। टोटल जो है 163 लीटर विदेशी शराब हो जाता है और बियर जो है करीब 23 लीटर का बरामद किया गया। शराब तस्करी के मामलों को रोकने के लिए क्या कुछ आगे कार्रवाई और छापेमारी विभाग द्वारा वध निषेध विभाग को जब भी सूचना मिल रही है उस पर हम लोग त्वरित कार्रवाई कर रहे हैं और आज की सफलता भी आप देख ही सकते हैं और आगे भी हम लोग जो भी सूचना प्राप्त होगी उस पर हम लोग जो है छापेमारी करेंगे और इस तरह का जो